हेलो दोस्तों, स्वागत है जी आपका मेरे नए ब्लॉग में जी। ये देखें मेरे पीछे आप लोग भयंकर घनघोर जंगल देख सकते हैं आप लोग। चारों तरफ से बिल्कुल अंधेरा है जंगल में। देखें आप लोग, पूरा बान का जंगल है और नीचे सुन सकते हैं आप पानी की आवाज़। कितनी तेज़ आवाज़ पानी की आ रही है। और बिल्कुल देख सकते हैं आप, अंधेरा हो रहा है जंगल में। और ये सुंदर सुंदर से देख सकते हैं आप लोग पेड़, साथ में ये देखिए जी, सुंदर सा और प्यारा सा जंगल।